أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون इस सूरह बकरा की 128, 188 और 189 नंबर की आयतें हैं। अल्लाह ताला का इरशाद है, वला तकुलू अमवालकुम बैनकुम बिलबातिल, ए ईमान वालों, ए मुसलमानों, अल्लाह के बंदों, तुम आपस में एक दूसरे का माल नाजायज़ तरीक़े से ना खाओ। वतुदलू बिहा इलल हुक्कामी, और उसके सिलसिले में नाजायज़ मुकदमे पेश करो हाकिमों के सामने, ताकि लोगों का माल का एक हिस्सा तुम खा लो नाजायज़ तरीक़े से, जानते बूझते हुए कि ये नाजायज़ है, ऐसा करना तुम्हारे लिए हरगिज़ रवा नहीं। तो अल्लाह तबारक व ताला ने इसमें नसीहत फरमाई है कि माल ये अहम चीज़ है, जिसकी वजह से इंसान को ज़िंदगी में सहारा मिलता है और उसके ज़रिए से उसको अपनी ज़रूरियात पूरा करने का मौका मिलता है। वो उसकी अहम चीज़ है माल दौलत, तो उसका लिहाज करना और उसका एहतराम करना और हर अहले हक का हक अदा करना ये ज़रूरी है। आपस में माल बातिल तरीके से ना खाओ, बातिल मतलब नाजायज़ तरीक़े से। आजकल अगर आप देखें तो पूरे मुआशरे में बिगाड़ ही बिगाड़ है, और ख़ास तौर से जो माली मसाइल हैं वो मुआशरे के अंदर ऐसे बिगड़ गए हैं, मुआमलात हमारे बिगड़ गए हैं कि बस एक दूसरे का लोग माल नाजायज़ खाते हैं, कभी चोरी कर लेते हैं और कभी गस्ब कर लेते हैं किसी ज़ईफ़ कमज़ोर मिस्कीन यतीम की जायदाद पर कब्ज़ा कर लेते हैं, कभी रिश्वत लेते हैं। तो ये सब अल्लाह तबारक व ताला की नज़र में नापसंदीदा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कुल्लुल मुस्लिमी अलल मुस्लिमी हरामुन दमुहु व इर्दुहु व मालुहु, कि हर मुसलमान दूसरे मुसलमान के लिए काबिल एहतराम है, उसका खून काबिल एहतराम है, उसकी इज्जत व आबरू काबिल एहतराम है, उसका माल काबिल एहतराम है। उसके माल को आप नाजायज़ तरीक़े से लेंगे तो अल्लाह तबारक व ताला नाराज़ होगा। कमज़ोर है तो क्या हुआ, हक है तो हक ही ताकत है। अगर कोई आदमी अपना हक रखता है तो वो ताकतवर है, शरीयत की नज़र में हक की वजह से ताकत है।
لوگ کمزوروں کو دبا لیتے ہیں، زمین پر قبضہ کر لیتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من اقتطع شبرا من ارض اخیہ طوقہ اللہ سبع اراضینا، او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام، کہ جس نے اپنے بھائی کی زمین میں سے ایک بالشت زمین بھی اپنے قبضے میں کر لی تو اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن 7 زمینوں کا توق اس کی گردن میں پہنائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ۔ اس کو جائز کرنے کے لیے مقدمے کرتے ہیں لوگ، اور مقدمے میں رشوت دے کر کے یا جھوٹی گواہی پیش کر کے وہ اپنے نام کروا لیتے ہیں، زمین جائیداد اپنے نام کروا لیتے ہیں، لڑتے ہیں، کیس لڑتے ہیں، اور جانتے ہیں کہ یہ ہمارا حق نہیں ہے، لیکن پیسہ ہے ان کے پاس، دولت ہے تو وہ دولت سے دولت لیتے ہیں، 50,000 خرچ کر کے 2,00,000 کی زمین کو ہڑپ کر لیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ، کہ آپس میں مال باطل طریقے سے نہ کھاؤ، اور مال کے سلسلے میں عدالتوں میں اور حاکموں کے سامنے مسئلے نہ لے جاؤ تاکہ لوگوں کا مال غلط طریقے سے تم کھا لو جانتے بوجھتے ہوئے۔ صاف اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، یتیم کا مال ہے، چچا نے قبضہ کر لیا، بڑے ابا نے قبضہ کر لیا، جو باپ ان کا چھوڑ کر کے گیا تھا تو ظاہر ہے اس میں اس کے بیٹے کا پورا حق بنتا ہے، لیکن وہ چھوٹے چھوٹے بچے تھے، چھوٹی چھوٹی اولاد تھی، اب وہ بھائیوں نے سب قبضہ کر لیا۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے ان الذین یأکلون اموال الیتامی ظلما انما یأکلون فی بطونہم نارا، کہ جو یتیموں کا مال ظلم کے لیے ظلم کر کے ہڑپ کر لیتے ہیں وہ اپنے منہ میں وہ آگ کھا رہے ہیں۔ ان الذین یأکلون اموال الیتامی ظلما انما یأکلون فی بطونہم نارا، وہ پیٹ میں آگ کھا رہے ہیں، وسیصلون سعیرا، اور وہ دوزخ کی آگ میں جلیں گے۔ رشوت لینا یہ ناجائز ہے، یہ حرام ہے۔ اسی طریقے سے خیانت کرنا، خیانت کرتے ہیں لوگ، وہ خیانت کئی طریقے سے ہوتی ہے، جیسے ان کے پاس اجتماعی کوئی فنڈ ہے، اب اجتماعی فنڈ ہے، امت کا مال ہے، اس میں انہوں نے خیانت کر لی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ غلول، یہ ناجائز ہے، خیانت کرنا، اس کو غلول کہتے ہیں۔ غلول میں سے اگر آپ نے خیانت کر کے صدقہ کیا تو وہ صدقہ بھی قبول نہیں ہوگا اللہ تعالیٰ کی نظر میں۔ مال غلط طریقے سے کھا لیا، اب آپ خرچ کریں گے کہ اللہ خوش ہو جائے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ خوش نہیں ہوگا، ناراض ہوگا۔ اسی طریقے سے ملاوٹ کر کے جو تاجر غلط مال دیتے ہیں لوگوں کو اور بیکار مال دے کر کے پیسہ لے لیتے ہیں، وہ بھی ناجائز کھانا ہے، وہ بھی ناجائز کھانا ہے۔ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بازار سے گزرے تو ایک غلے کا ڈھیر تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ ڈالا تو اندر گیلا مال نکلا، گیہوں یا غلہ، تو آپ نے فرمایا یہ کیا بات ہے بھائی؟ تو کہا رات میں بارش ہو گئی تھی تو اس لیے وہ بارش کی وجہ سے گیلا ہو گیا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا افلا جعلتہ فوق، کہ اس کو پھر اوپر ظاہر کر کے دکھا دیتے تم، یہ چھپایا کیوں تم نے، کہ اوپر تو اچھا مال کر دیا اور نیچے چھپا دیا۔ تو من غشنا فلیس منا، جو ہمیں دھوکہ دے وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ یہ دھوکہ دھڑی پورے معاشرے میں چل رہی ہے کہ نہیں چل رہی ہے؟ کسی مال کے بارے میں آپ کو یقین نہیں ہے کہ یہ مال ہم کو خالص مل رہا ہے؟ دودھ میں پانی ملانا اور دواؤں میں جعلی دوائیں بنانا، اور ہر چیز میں آپ شہد جعلی اور نقلی، ہر چیز نقلی، تو یہ لوگوں کا مال ناجائز طریقے سے کھا رہے ہیں۔ غلط ٹائٹل لگا کر کے بیچنا چیزوں کو، یہ سب ناجائز طریقے سے کھانا ہے۔
तो अल्लाह तबारक व ताला फरमाता है वला ताकुलू अमवालकुम बैनकुम बिल बातिल, कि तुम आपस में माल एक दूसरे का बातिल तरीके से ना खाओ, बातिल तरीके से ना खाओ। आदमी को अमानतदार होना चाहिए, सच्चा होना चाहिए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल बैयान बिल खियार मालम यतफर्रका, खरीदो फरोख्त करने वाले वो इख्तियार से हैं, जब तक जुदा नहीं होते हैं वो आपस में अपना सामान वापस ले दे सकते हैं। और फिर फरमाया कि फइंसदका, अगर ये दोनों सच्चे होते हैं, सच बोलते हैं, वबैयना, और जो भी ऐब होता है अपने सामान में अपने पैसे में वो जाहिर कर देते हैं, तो बरकत होती है। कभी माल आदमी बेच रहा है और उसमें ऐब है और ऐसे छुपा दे रहा है कि बेचारा कस्टमर वो समझ नहीं पाया, बाद में उसको धोखा लग गया कि अरे ये तो माल बेकार आ गया, ऐब ऐब जाहिर नहीं किया। कभी कीमत में जो पैसा दे रहे हैं वो पैसे में ऐब होता है, उसको मोड़ करके दे देते हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सच बोलें और ऐब जो हो वो बता दें, देखो इसमें नोट में ये ऐब है या हमारे माल में ये कट है, तो ये तुमको लेना हो तो लो, इतना पैसा कम कर देंगे हम। अगर वो झूठ बोलते हैं और वो छुपाते हैं ऐब, तो फिर उनकी बरकत ख़त्म हो जाती है। आज इसीलिए बरकत नहीं हो रही है कि लोगों की नीयतें बेकार हो गई हैं, लोग बस हक हलाल की कमाई करना नहीं जानते हैं। वो मजदूरी मजदूरी कम करता है और पैसा पूरा ले लेता है, ये भी बातिल तरीके से खाना है, और मजदूरी लेकर के उसकी मजदूरी अदा नहीं की, ये भी बातिल तरीके से, दोनों हो रहा है मुआशरे के अंदर। जिसको मौका मिल जाता है बस वो माल खाने के लिए बस तैयार रहता है, बस मौका मिलने की बात है। ये नहीं कि दिल के अंदर ईमान है, अमानत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अमानत अल्लाह ताला ने ईमान के ज़रिए से उतारी, लोगों के दिल में उतर गई, और फिर वो एक मौका आएगा कि अमानत उठ जाएगी, अमानत उठेगी और दिल सियाह हो जाएगा अमानत उठने की वजह से, और फिर अमानत उठेगी दिल में फपोला हो जाएगा। हज़रत हुज़ैफ़ा इस हदीस के रावी हैं, वो कहते हैं अमानत का उठना भी मैं देख रहा हूँ, आज तो मुझे इत्मीनान नहीं है कि किसी से सौदा करते हुए मुझे डर लगता है कि ये अमानत को अदा करेगा कि नहीं करेगा, सिर्फ चंद लोगों पर एतमाद है। कर्ज़ आप देखे देखिए किसी को, आप फिर उससे वसूल कर पाएंगे? बस आपने कर्ज़ दे दिया, डूब गया, कर्ज़ को अदा करने के लिए तैयार नहीं है कोई। काम ले लिया, उसकी काम की जो उजरत है वो अदा करने के लिए तैयार नहीं है, बस उनको लटकाए हुए हैं। फौरन जिसका हक है उसका हक इतनी जल्दी अदा करना चाहिए कि उसको मांगने की जहमत ना पड़े, कि उसको दिल में घबराहट हो, मालूम नहीं देगा कि नहीं देगा मेरा पैसा। एक वाकये में आया कि एक शख्स ने कोई मजदूरी की, वो मजदूरी लेकर के नहीं गया, तो बाद में बेचारा आया घबराता हुआ कि मेरी मजदूरी रह गई थी। उसने उसकी मजदूरी को खूब बढ़ाया, शेयर लगा दिया तिजारत में, तो ज़्यादा हो गया। उसने कहा ये सब ले जाओ तुम, तो कहने लगा कि यार मजाक कर रहा है, तुम मेरा मजाक उड़ा रहे हो, कि नहीं नहीं तुम्हारी मजदूरी थी, मैंने तुम्हारे साथ एहसान किया। फिर वो हदीस में आता है कि वो शख्स तीन लोगों को वो एक गार में और चट्टान ने ढक लिया था, तो उसमें से एक शख्स ये था और एक शख्स वो था कि जिसने वालदेन की खिदमत की थी, बच्चों को नहीं पिलाया दूध, पहले माँ बाप को पिलाया, माँ बाप सो गए थे तो खड़ा रहा रात भर, जब उठे तो माँ बाप को दूध पिलाया। और एक वो शख्स था जिसने एक औरत को जिना के लिए तैयार किया, लेकिन आखिर में उसको अल्लाह का डर हुआ, उसने कहा कि नहीं मैं जीना नहीं कर सकता। फिर ये तीनों लोग एक गार में फंस गए थे, उन्होंने अपने नेक अमल से अल्लाह से वास्ता देकर के अल्लाह मैंने वालदेन की खिदमत ऐसे की तो ये चट्टान हटा दीजिए, वो चट्टान सरक गई। दूसरे ने कहा कि ए अल्लाह मैंने अपने दामन को पाक रखा, एक औरत को मैंने माल दे करके उसको हरामकारी के लिए राज़ी किया, लेकिन आखिर में उसने कहा अल्लाह से डर, मैं डर गया और मैंने उस औरत को छोड़ दिया, तो ये चट्टान हटा दीजिए, वो चट्टान हट गई वहाँ से। एक तीसरे ने कहा कि अल्लाह ताला मैंने अमानत को अदा किया,
उसकी मजदूरी मेरे पास रह गई थी, मैंने उसको पूरी मजदूरी बढ़ा चढ़ा करके दी, ये चट्टान वो चट्टान हट गई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाकया सुनाया। तो अमानतदारी ऐसी होती है, और लोगों का बातिन तरीके से माल खा लेता है वो कभी पनपता नहीं है। दुनिया में भी वो अंजाम बद का मुकाबला करता है, सामना करता है, और दुनिया देखती है कि ये जुल्म का नतीजा है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दो गुना ऐसे हैं जिनका दुनिया ही में उसको खमियाजा भुगतना पड़ता, आखिरत में तो वो उसका गुनाह का अजाब होगा ही सही, दुनिया में भी मिलता है। एक तो फरमाया रिश्तेदारों को सताना, रिश्तों को तोड़ना, और फरमाया दूसरा लोगों पर जुल्म करना, लोगों को पर जुल्म करना, माली जुल्म हो या जानी जुल्म हो। तो अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है वला ताकुलू अमवालकुम बैनकुम बिलबातिल, के बातिल तरीके से लोगों के माल ना खाओ। एक रुपया भी अगर किसी का हक बनता है तो उसको तक पहुंचाना ज़रूरी है, किसी भी तरीके से हमारी जेब में नाजायज़ पैसा नहीं आए, जो बिल्कुल हमारा दामन बिल्कुल पाक रहना चाहिए। और वतुदलू बिहा इलल हुक्काम, ये माल दौलत के मसाइल लेकर के हाकिमों के पास ना जाओ ताकि गलत फैसले करवा लो और लोगों का माल खा लो। अदालत ने फैसला कर दिया आपकी झूठी गवाही से और उनको रिश्वत दे करके, तो क्या आपके लिए जायज़ हो जाएगा? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दो लोग आते हैं मेरे पास और एक जो है अपनी बात को साबित कर देता है चर्ब जबानी से, एक बेचारा बोल नहीं पाता है, मैं उसकी गवाही को सुन करके जो उसने झूठी गवाही पेश की या चर्ब जबानी अपनी जबान से उसने साबित कर दिया, मैंने उसके लिए फैसला कर दिया, तो जिसको मैं उसके भाई का हक उसको दे देता हूँ उसकी चर्ब जबानी पर, ये दोजक की आग का टुकड़ा है, ये अंगारा है जो मैं उसको दे रहा हूँ, उसको नहीं लेना चाहिए। क्योंकि हाकिम हुजूर कह रहे हैं मुझे क्या मालूम कि ये जो है चर्ब जबानी कर रहा है, ये बेचारा बोल नहीं पा रहा है, अगर उसके पास गवाही नहीं मिल रही है लेकिन हक है तो आप कहिए कि तुम्हारा हक है, अगरचे तुम्हारे पास गवाही नहीं है और अगरचे मैंने झूठे गवाह पेश कर दिए हैं लेकिन मेरा हक नहीं है, मैं नहीं ले सकता, ये होना चाहिए। चे जाए कि अदालतों के ज़रिए से गलत मुकदमे वो अपने लिए करवा लें। तो ऐसा ना करो कि मुकदमे अपने हाकिमों के सामने पेश करो ताकि माल व दौलत लोगों का खाओ बिल इसमें नाजायज़ तरीक़े से, वअंतुम तालमून जानते हुए समझते हुए। यस अलूनका अनिल अहिल्ला, आगे अल्लाह तबारक व ताला का इरशाद है कि लोग ये चाँद के बारे में पूछते हैं आपसे कि चाँद जो छोटा होता है फिर बद्र कामिल बन जाता है चौदहवीं रात में, फिर आखिर में फिर छोटा हो जाता है, इसका क्या फ़लसफ़ा है, ये अल्लाह ताला ने ये निज़ाम क्यों चलाया है चाँद का? तो फरमाया कुल हिया मवाक़ीतुल लिन्नास, आप कहिए कि लोगों के लिए वक्त बताता है, ये मुतय्यन करता है मुद्दत को कि एक महीना हो गया है, 15 दिन हो गए हैं, 14 दिन हो गए हैं, ये अल्लाह तबारक व ताला ने इसलिए निज़ाम चलाया है कि इसके ज़रिए से आपको महीनों की तादाद मालूम हो सके कि हमने उससे वादा किया था एक महीने में तो अब ये काम करना है, हमारी बीवी के हमल है तो अब 9 महीने में वो हमल हमारा वो इंशाल्लाह ताला बच्चे की शक्ल में जाहिर होगा, इसी तरीके से 2 साल तक हमें दूध पिलाना है, अगर किसी के शोहर का इंतकाल हो गया है तो उसको 4 महीने 10 दिन उसको इद्दत गुजारना है, किसी की औरत को तलाक दे दी है तो उसको 3 हैज गुजारना है, तो बहुत सारी चीज़ें महीनों से ये अल्लाह ताला ने वक्त को मुतय्यन किया है। इस्लाम में जो मुतय्यन की गई है तादाद वो अंग्रेज़ी महीनों से नहीं बल्कि वो ये कमरी महीनों से, शमसी महीनों से नहीं कमरी महीनों से उसका एतबार होता है कि जो महीना है वो कमरी महीने का एतबार होगा। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये लोगों के लिए वक्त को बताने के लिए हमने चांद का निज़ाम बनाया है, वल हज, और हज के लिए भी ये वक्त मुतय्यन करता है, जैसा कि ये हज का महीना चल रहा है शव्वाल ज़िक़ादा ज़िलहिज्जा के 10 दिन ये हज के महीने होते हैं, तो ये ज़िक़ादा का महीना चल रहा है, तो अब ये चांद ही से ये निज़ाम अल्लाह तबारक व ताला ने बनाया है। वलैसल बिर्रु बिअन तअतुल बुयूत मिन ज़ुहूरिहा, फरमाया अल्लाह ताला ने कि ये नेकी नहीं है कि तुम घरों में पीछे से आओ, बल्कि नेकी ये मनित्तका,
कि अल्लाह ताला से डरो, वातुल बुयूत मिन अबवाबिहा, घरों में तो दरवाजे से दाखिल हो और अल्लाह से डरते रहो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। इसका पस मंज़र है खाक, इससे इस्लाम का निज़ाम भी सामने आता है। पस मंज़र ये है कि कोई हाजी अहराम बांधने के बाद जब अंदर जाना चाहता फिर किसी ज़रूरत से, तो वो दरवाजे से नहीं जाता, पीछे से जाता कूद फांद करके। तो अल्लाह ताला ने कहा ये क्या बना रखा है तुमने गलत फलसफा, अगर आना है तो किसी भी वक्त दरवाजे से आया करो, पीछे से आना ऐसे ही नहीं कूद फांद करके। अल्लाह तबारक व ताला चाहता है कि हर काम सही तरीके से करो, घरों में आओ दरवाजे से आओ, चलो तो सीधे रास्ते पर चलो, ये कूद फांद। आजकल के लोग क्या करते हैं, शॉर्टकट, गलत तरीका है, जो सही तरीका है उसको इख्तियार करो, कुरान शरीफ ये फरमाता है। आगे इंशाअल्लाह ताला फिर तशरीह की जाएगी। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। Oh, my God.